भाई आज बात करने वाले हैं पैरोट के बारे में। 3 अमेजिंग फैक्ट। चलिए शुरू करते हैं। नंबर 1, भाई आपने पैरोट को पाला तो होगा अपने घरों में और आपने देखा भी होगा, लेकिन आपको बता दो भाई पैरोट को पिंजरे में पालना गैर कानूनी है। बात करते हैं सेकंड नंबर के फैक्ट के बारे में। तो भाई तोता एकमात्र ऐसा पक्षी है जो भाई अपने पैरों से खाना पकड़कर भाई उसी तरह खाता है जिस तरह भाई इंसान खाते हैं। बात करते हैं तीसरे फैक्ट के बारे में, लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड वीडियो पसंद है तो लाइक जरूर कर देना। नंबर 3, भाई पूरी दुनिया में लगभग तोते की 400 से ज़्यादा प्रजातियाँ पाई जाती है। तो कमेंट में जरूर बताना कि तीनों फैक्ट कैसे लगे और थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो।